محمد وعول محمد وعجل فرجهم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. صلوات صلى الله عليه على محمد وعلى محمد عجل فرج. معزز ناظرین سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین روزے کے احکام و آداب کے اس دوسرے ایپیسوڈ میں ہم آپ تمام ناظرین کا خیر مقدم اور استقبال کرتے ہیں. الحمدللہ پہلے ایپیسوڈ میں ہم نے دیکھا کہ اس ماہ مبارک رمضان کی نیت کیسے کی جائے, امساک کے حوالے سے, تلاوت قرآن کے حوالے سے مولانا موصوف نے ہمارے سامنے گفتگو کو پیش کیا. دوستو ماہ مبارک رمضان کا مہینہ آپ کے سامنے موجود ہے. تمام مومنین پورے سال اس ماہ مبارک کا انتظار کرتے ہیں کہ یہ مہینہ آئے اور اس میں زیادہ سے زیادہ عمل کو انجام دیا جا سکے. سب سے اہم ترین بات اس مہینے کے حوالے سے یہ ہے کہ ہم اپنے گناہوں کی مغفرت خدا بزرگ کی بارگاہ میں طلب کر سکیں. دوستو ماہ مبارک رمضان کا حقیقی مقصد بھوکے پیاسے رہنا نہیں ہے یا سحر اور افطار کے وقت لذیذ پکوان کا استعمال کرنا نہیں ہے, بلکہ اس کا مقصد کہیں زیادہ والاتر ہے. قرآن مجید اس حوالے سے خود ارشاد فرماتا ہے سورۃ البقرہ کی 183 آیت میں, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے صاحبان ایمان, تمہارے اوپر روزے اس طرح لکھ دیے گئے ہیں جس طرح تمہارے پہلے والوں پر لکھے گئے تھے تاکہ تم تقوی اختیار کر سکو. اور اسی بات کی بہت زیادہ تائید مولانا موصوف نے ہمارے اس پروگرام کے سلسلے کے پہلے ایپیسوڈ میں جوانوں کو مخاطب کر کے کی تھی. اور ہماری گزارش ہے تمام ناظرین سے جو اپنے سوالات خصوصاً رمضان کے حوالے سے دی اسٹرانگ روم کے اس واٹس اپ نمبر پہ 8070151412 پہ بھیجتے رہیں کہ جس کا جواب ہم یہاں پہ عالم دین کے ذریعے آپ تک پہنچاتے رہیں گے انشاءاللہ. چلے آئیے ناظرین آپ ہی کے چند سوالات کو لے کر ہم پھر سے ایک بار محترم علی جناب مولانا ذوالفقار مہدی صاحب قبلہ کی بارگاہ میں چلیں اور انہی سے ان کے جوابات کو طلب کریں. مولانا صاحب سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. مزاج بخیر انشاءاللہ. الحمدللہ. مولانا صاحب اگر اجازت ہو تو مومنین کے چند سوالات پر پھر سے آپ کے سامنے پیش کیے جائیں. بسم اللہ. تو پہلا سوال جو مومنین کی طرف سے آیا ہے وہ سفر کے حوالے سے, آج جتنے بھی تینوں سوال ہیں عموماً وہ تینوں سفر کے حوالے سے ہیں. پہلا سوال آپ کے سامنے یہ پیش کر رہا ہوں میں کہ سفر کے حوالے سے جو مسافر کا روزہ کس طرح سے ہو, اور اس میں دو چیزیں ہیں کہ پہلا وہ شخص جو سفر میں مسلسل رہتا ہو جیسے ڈرائیور وغیرہ, دوسرا وہ شخص جو اپنے کام کے سلسلے میں اپنے جاب کے سلسلے سے سفر پہ گیا ہو. اس حوالے سے مولانا صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی کفا والسلام علی عباده الذین اصطفا محمد و آلہ الطاہرین. لا سیما الامام المبین مقیۃ اللہ فی الارضین الحجۃ الثانی عشر الامام المہدی المنتظر صلوات اللہ وسلامہ علیہ. دیکھیں سفر جو ہے ہمارے وہاں مسافر اس کو کہا جاتا ہے جو نیت کرے
कि मैं 44 किलोमीटर का मिला आना और जाना दोनों मिलाकर इतना सफर करूंगा जी। और ऐसा आदमी अगर रात से ही सफर की नियत रखता है और वो सुबह चला जाए और इतनी मुसाफत तक जाए तो हद तरक्कुस से निकलने के बाद वो अपने रोजे को तोड़ सकता है, वो रोजा नहीं रख सकता है, मुसाफिर रोजा नहीं रख सकता अगर उसमें सफर की शरायत पाई जाती है। खूब, अब उसमें सफर की शरायत ये है, मिसाल के तौर पे कि वो मासियत करना हो, ठीक है, कोई जायज काम के लिए जाए, फिर जाना और आना मिलाकर मसलन अभी कह दिया मैंने कि 44 किलोमीटर हो, रास्ते में घर या कोई ऐसी चीज ना हो बीच में, तो इस तरह की जो शर्तें हैं वो सब शर्तें जमा हो और एक आदमी सफर कर रहा है तो उसके वो रोजा नहीं रख सकता है, उसका रोजा खुद ब खुद जैसे ही हद तरक्कुस के पास जाएगा बाहर जाएगा टूट जाएगा, इसीलिए हद तरक्कुस के बाद वो अपना रोजा तोड़ सकता। हाँ, एक बात यहाँ पर, अगर कोई रोजे की नियत रखे हुए सफर की नियत किए हुए तो वो ये नहीं कर सकता कि घर से ही तोड़ के निकले, नहीं, उसको हद तरक्कुस के बाद जाकर ही कुछ खा पी सकता है, तोड़ सकता है, उसके पहले तो नहीं सकता। एक बात ये, दूसरी बात ये कि सफर जो है अगर किसी का शरई है, यानी वो शरायत पाए जाते हैं जो शरई सफर में करार दिया गया है, लाभ लाभ के लिए ना हो, एक उसमें ये भी है, तो वो आदमी रोजा तोड़ लेगा और माह मुबारक के बाद उसके कजा करेगा, ये हुक्म हमारे पास। लेकिन वो आदमी जो काम ही उसका सफर है, जैसे ड्राइवर या मिसाल आज टूर ऑपरेटर, ठीक है, या और भी लोग हो सकते हैं, उसमें कोई बहस नहीं है, आज तो जमाना अलग हो गया है कि रोज ट्रेवलिंग कर रहे हैं, और जो महीने में 16 दिन से ज्यादा सफर करता है उसको हम कहेंगे कसीर सफर, ठीक है, 16 दिन जो आप यानी आधे महीने 16-17 दिन से ज्यादा अगर सफर करे हर महीने तो हम उसको कहेंगे कसीर सफर है। कसीर सफर हो गया या जिसका जिसका काम सफर में है, जैसे ड्राइवर है या जो मिशन कह दिया टूर ऑपरेटर है जो साल के 6 महीने मिसाल के तौर पे सफर पे गुजारता है, इन तमाम लोगों को रोजा रखना होगा, चाहे जितनी दूर जाएं और आएं उनके ऊपर रोजा कसर नहीं होगा, जिस तरह नमाज उनको पूरी पढ़ना है उसी तरह रोजा भी उन्हें रखना होगा। यह है उन लोगों के लिए जो कसीर सफर है या जिनका काम जो है खुद सफर में है और उनका मुसलसल ट्रेवलिंग करना पड़ता है, वो इस तरह का हुक्म रखते हैं। लेकिन इसी के मुकाबले में एक आदमी कसीर सफर नहीं है, ना ही उसका काम सफर में है, ना ही वो टूर ऑपरेटर है जो मुसलसल सफर करता हो, बल्कि वो गुनाह करने का, मिसाल के तौर पर वो किसी को मारने के कत्ल करने के लिए जा रहा है, ठीक है, या मिसाल के तौर पर कोई जा रहा है डांस करने पर साल के तौर, या जा रहा है चोरी करने के लिए साल के तौर, या गस्ब करने के लिए जा रहा, तो ऐसा आदमी शरीयत जो है उसको कोई सहूलत नहीं देती, उसको उसी सफर में भी रोजा रखना पड़ेगा, ठीक है, उसका रोजा माफ नहीं है, तो उसको अपने सफर में ही रोजा रखना पड़ेगा, और नहीं रखा है जानबूझ के तो कजा और कफारा देना पड़ेगा। ये है किसके बारे में, ड्राइवर जिसका काम सफर में है या जो लोग सफर मासियत करते हैं, गुनाह का सफर करते हैं, उनके लिए यह हुक्म है। वरना अगर ये नहीं है, शरई मुसाफिर हैं तो उनको रोजा नहीं रख सकते, रोजा उनके लिए कसर है और माह मुबारक के बाद उसकी कजा उनको करना होगी। ठीक, शुक्रिया मौलाना साहब, बहुत ही इत्मीनान बख्श जवाब आपने दिया हमारे नाज़रीन को, और बहुत ही बेहतर एक्सप्लेन किया कि हद तरक्कुस अगर कोई शख्स जो कि 44 किलोमीटर होता है अगर वो क्रॉस करता है तो ऐसा नहीं है कि वो रोजा घर से तोड़ के निकले या रोजा ना रखे,
44 किलोमीटर क्रॉस करने के बाद वो रोजा तोड़ सकता है, पहली चीज। दूसरी चीज नहीं, जिसका नहीं, मेरा सुनो, यही हद तरखुस कहते हैं, वो जगह जहाँ गांव की अजान सुनाई ना देती या शहर की अजान सुनाई ना देती या जहाँ से आपको शहर की दीवार दिखाई ना देती। हम आप बम्बई में रहते हैं तो बम्बई में मिसाल के तौर पे हद तरखुस मुलुंड है, इधर आप जाएंगे तो न्यू बम्बई है, इधर जाएंगे तो मजन मीरा रोड है, बोरोवली के बाद बोरोवली है। तो घर से निकले जब तक आप बोरोवली क्रॉस नहीं करेंगे अच्छा। उस वक्त तक आप कुछ खा भी नहीं सकते। 44 किलोमीटर जाना ना नहीं, वो तो आपका सफर कब कहा जाएगा जब 40-44 किलोमीटर आना जाना आपका आना जाना हो मिला जाए। ठीक, ये जो आप तोड़ नहीं सकते हो जब तक हद तरखुस तक नहीं पहुंचे उस वक्त तक आप नहीं, हद तरखुस पहुंच गए वहां के बाद आपको अख्तियार है जहां चाहिए खा पी लीजिए। जी जी, बेहतर माजरत। बेहतर। दूसरी चीज आपने बताया कि जिसका काम ही सफर का हो, जैसे टूर ऑपरेटर ड्राइवर वगैरह हैं, वो अगर 16 दिन से ज्यादा सफर करता है तो उसे कसीर सफर कहा जाएगा और इनको रोजा रखना इन पर वाजिब है जी हाँ सर। और मासियत के हवाले से भी आपने कहा, चीजों को वाजे किया कि अगर कोई मासियत की नियत से निकल रहा है अपने घर से तो उसे रोजा रखना वाजिब है, शरीयत उसके लिए कोई छोट रिलैक्सेशन नहीं देती। जी। तो ये दूसरा सवाल भी आपने हम लोगों का यहाँ पे कंप्लीट कर लिया। दूसरा सवाल भी मासियत, दूसरा सवाल मासियत के हवाले से था कि सफर मासियत में रोजे के बारे में क्या हुक्म दिया गया, तो जिसकी आपने वजाहत कर दी कि उसे रोजा रखना उस पर वाजिब है। तीसरा सवाल मौलाना साहब ये है, जो कि अक्सर लोगों के सामने ये पेश आता है वतन के हवाले से मौलाना साहब, कि वतन क्या सिर्फ आबाही वतन को कहा जाता है या इसमें और भी कुछ शामिल होगा, तो वतन के हवाले से थोड़ा से इस पे आप गुफ्तगू कर दें तो थोड़ा वजाहत हो जाएगी। जी देखिए, अगर सिस्तानी कहते हैं इंसान के पास वतन तीन तरह का हो सकता है। गौर से सुनिएगा सामीन, ये नया मसला है अगर सिस्तानी का। और वो जो है कहते हैं कि वतन इंसान का तीन तरह का हो सकता है। पहला, इससे वतन से मुराद वो जगह है, वो घर है, वो जायदाद है, वो जमीन है जहाँ मामूलन आपके माँ बाप रहते थे और या रहते हैं और आप उसी जगह पैदा हुए हैं और पैदाइश के बाद भी आपकी नीयत यह है कि मैं उसी जगह रहूँगा। ठीक है, मेरा वतन असली यही रहेगा। इसको कहते हैं वतन असली, जो माँ बाप जहाँ रहते हो और जहाँ इंसान की पैदाइश हो और जहाँ इंसान ने मुकम्मल इरादा रखा हो कि वो इस जगह पर आइंदा भी अपनी जिंदगी बसर करेगा, ये है उसका वतन असली असली। दूसरा जो है वो घर जो बाई चॉइस इंसान ने अख्तियार किया। मसलन आप जो हैं कहाँ के, आप मिसाल के तौर पर आप हैं, आपके जो है घर है, आपका घर का अभी नाम याद आता मुझे नहीं आ रहा है, खैर आजमगढ़ मिसाल, आपका आबाई वतन आजमगढ़, आपने बाई चॉइस बम्बई को अपना घर करार दिया है। ठीक है, बाई चॉइस का मतलब क्या है, इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप हमेशा रहें या कुछ दिनों के लिए रहें, बल्कि बाय चॉइस का मतलब यह है कि आपने उसको अपना वतन बनाया है और आप वहां रहते हैं और उम्र में बकिया हिस्से भी यहाँ गुजारना चाहते हैं। ठीक है, ये दूसरा जिसको कहते हैं सेलेक्टेड हाउस, आपका खुद का चॉइस करता घर। तीसरा घर है वो जो इंसान जो है किसी मजबूरी के बिना पर वक्ती तौर पर उसको अपना घर चुनता है। मसलन आपकी जॉब लग गई चंडीगढ़ में, आप वहां गए हैं, आपको पता नहीं है कि मुझे, ये तो जानते हैं 1 साल 2 साल 3 साल रहना, लेकिन उसके बाद क्या होगा आप नहीं जानते। तो अगर आप नौकरी के लिए मिसाल के तौर पर, या मसलन मिसाल के तौर पर पढ़ने के लिए गए, जो 3 साल का आपको कोर्स है, 4 साल का कोर्स है, 5 साल का, तो ये जो आपने वहाँ गए हैं और इरादा है कि अब यहाँ पर
इतने साल या इतने महीने रहेंगे और आप वहाँ घुल मिल जाइए, इतना घुल मिल जाइए कि वहाँ के लोग आपको कह रहे हैं, कहने लगे ये इसका घर है, तो इसको कहते हैं मौकती घर। एक मिसाल देते, देखिए आप रहते हैं मुंबई में और जाते हैं पूना पढ़ने के लिए, 5 दिन पूना में रहते हैं, सैटरडे और संडे आकर मुंबई में रहते हैं अपने माँ बाप के। अब 5 दिन जब आप वहाँ रहते हैं, और अब इससे बहस नहीं है कि आप 10 दिन तक वहाँ रहने का इरादा रखते हैं या नहीं, इससे बहस नहीं, बहस ये है कि 2 हफ्ते अब जब पूना में जाकर आप 2 हफ्ते तक आपको दोनों नमाज पढ़ना पड़ेगा, कसर भी और पूरी भी। उसके बाद जो है जब आप पूना जाएंगे तो आपको पूरी नमाज पढ़ना पड़ेगी, अब आपकी नमाज कसर नहीं होगी। इसको कहते हैं वतन मुअक्कत का, ये जब तक चलता रहेगा उस वक्त तक वो आपका वतन कहाँ जाएगा, जब आप छोड़ देंगे वो आपका वतन खत्म हो जाएगा और फिर दोबारा वहाँ 1 दिन के 2 दिन के लिए सफर करेंगे या 10 दिन से कम सफर करेंगे तो वो आपका आपको वहां पर नमाज कसर होगी। तो ये है 3 तरह का वतन जो आगा ने इरशाद फरमाया है, ये वतन है और इसके ऊपर वतन का हुक्म लागू होगा। जी शुक्रगुजार है मौलाना साहब आपके कि आपने बहुत ही आसान जबान में बहुत आसानी से वतन की डेफिनेशन को क्लियर किया कि वतन किसे कहते हैं और वतन में किस तरीके से रोज़ों को या और दिगर जो हमारे ऊपर अहकाम ने शरीयत नाफिस किया हुआ है उसको किस तरीके से अंजाम दिया जाना चाहिए। शुक्रगुजार है मौलाना साहब आपके। इंशाल्लाह अगले एपिसोड में आपकी खिदमत में फिर से चंद सवालात नए सवालात लेकर हाजिर होंगे और हम तमाम नाजरीन के भी बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं जिन्होंने अपने सवालात को हम तक भेजा। हम एक बार फिर से वो तमाम नाजरीन जो हमारी ये वीडियो देख रहे हैं उनसे गुजारिश करेंगे कि आप भी अपने सवालात को दी स्ट्रॉन्ग रूम के इस व्हाट्सएप नंबर 8070151412 पे भेज सकते हैं और इस प्रोग्राम में रोजे के अहकाम आदाब